बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट माड़ी आसूची पुणी एक बात्या नलगेर अतांडव 80 मृत शताधिक आहत पुणी दाना बांधुची आउ एक लघुचाप बात्या नहीं बढ़ुची भय पुणी नवेम्बर रे प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुछंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज तेबे याकु नहीं संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब कराती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे प्रशांत महासागर रे सृष्टि होइतवा सामुद्रिक बात्या नलगे फिलिपाइंस दक्षिण प्रांत रे तांडव रचिछे। लघुचाप प्रभाव रे राति तमाम वर्षा जोगो बन्या और भूस्खलन रे अन्य 31 जनकर मृत्यु होइतवा बेले एबे भी 9 जन निखोज अछंती। तेबे बात्यार प्रकोप आगुको आहुरी बढ़ी पारे बोली सूचना मिलुथवा बेले एथरे बहु संख्यारे लोके समानक घरे पसी रहितवा अधिकारी माने आज सूचना दैछंती। तेबे गुरिल्ला योद्धाଙ୍କ द्वारा शासित 5 मुस्लिम स्वायत्त प्रांतर गृहमंत्री नगुइब सिना रिम्बो मेगुई नांडा और प्रांतर 3 प्रमुख सहर प्राकृतिक विपर्ययर गुरुतर प्रभावित होइतवा जना जाइछे। तेबे एही सब स्थान मानकरे अधिक संख्यक लोके बन्यारे भासी जाई और घर भुसुड़ी मृत्यु मुखरे पड़िथवा सिना रिम्बो कहिछंती। तेबे राति तमाम वर्षा लगी रही जो पहाड़ू पानी गड़ी नदी में मिसवा जो भीषण बन्या स्थिति सृष्टि होइछे। तेबे मृताहतक संख्या बढ़िबनी बोली गृहमंत्री आशा पोषण करथिबा बेले एबे भी अनेक अंचल रिलीफ और उद्धारकारी लगी अपहंच थिबा कहिछंती। तेबे आज सकाळू वर्षार प्रकोप कमिथिबा बेले नदी में बढ़िया जलस्तर मध्य ह्रास पाइछे। तेबे पानी छाड़िबा परे वास्तविक क्षयक्षति आकलन कर जाई परियो बोली सिना रिम्बो कहिछंती। तेबे मेयर गवर्नर और विपर्यय प्रशमन अधिकारी सूत्रु आसुथुवा सूचना रे पड़ोसी उपकूल सहर दातु ओडिन सिनसुआट और दातु ब्लाहा सिनसुआट रे सर्वाधिक 26 जन लोके पानी रे बुड़ी भूस्खलन और अन्य कारणरू प्राण होइथिवार सिना रिम्बो सूचना दैछंती। एपटे आसंता 30 जाए राज्य में शुक्ला रहिबा पाग सेपटे नवेम्बर रे आउ एक लघुचाप नहीं सूचना। तेबे 31 तारिख बेलू दक्षिण ओडिशा समेत उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहिथवा नै पानीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछे। तेबे गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिले में गोटे दुईटी स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा नै सूचना रही। भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग केन्द्र पक्षरु एने सूचना दि जाइए। अन्यपटे 20 डिग्री तले रही 15 सहर रातिर तापमात्रा कोरापुट रे सर्वनिम्न रातिर तापमात्रा 14.2 डिग्री रही बेले दारिंगबाड़ी रे 16 डिग्री बौद्ध सोनपुर और फुलबाणी रे 17 डिग्री रातिर तापमात्रा रेकर्ड होइछे। इथरा बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं आगको नुआ अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुआ वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।